तो दोस्तों अभी हम इसको शाफ्ट का जो है पंच करेंगे। ये पंचिंग रहना चाहिए आपके पास। अभी हम ये छेनी से कर रहे हैं पंच इसका टोचा भी आता है, हमारे पास है, लेकिन ये फटाफट होगा, फास्ट होगा। 3-4 करके करना है और गैप देना है, थोड़ा थोड़ा करके गोल गोल घुमा के इसको करना है। पहले प्रॉब्लम देखना है कहाँ पर है, उसके बाद ही ये सब काम करना है। दोस्तों जब तक ये शाफ्ट पंचिंग हो रहा है तब तक आप इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आने वाले टाइम पे हमारे चैनल पे बहुत ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने और सीखने मिलेगा। आप अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें। ये देख सकते हो दोस्तों, हमने इस तरह का ये पंचिंग किया हुआ है। ये जो बीच बीच में देख रहे हो ना, ये चीज़ किया हुआ है। हाँ, ये हो गया। पंखा थोड़ा टाइट जाना चाहिए बैरिंग के अंदर, तब क्या होता है, पंखा अच्छे से चलता है। ऊपर हल्का हल्का करना है, ज़्यादा नहीं करना है, क्योंकि इतना भी प्ले नहीं है। चारों साइड हल्का हल्का मारेंगे तो जाम हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, अभी ऊपर भी हमने मारा, लेकिन हल्का हल्का करके मारा। ये जो देख रहे हो दाग, ये चारों साइड होना चाहिए। ठीक है, अभी ये तो हमने कर लिए। और दूसरा ये सब को हम देखेंगे। बैरिंग, ये बैरिंग चेंज करना ज़रूरी है, क्योंकि इसके अंदर पूरा डस्ट भर गया है और कटा हुआ है। एक मुझे ऐसा दिख तो रहा है। एक बार खोल के देखो, इस तरह से फंसाना है। ये देखिए, हमारा बैरिंग निकल गया। ये आप देख सकते हो बॉडी से। इसी तरह का पुलर होना चाहिए आपके पास भी, क्योंकि ज़्यादा ये करेंगे। ये गया बैरिंग। हाँ तो दोस्तों, अभी हमने बैरिंग निकाल दिया। हम नया बैरिंग लगाएंगे इस पर। सबसे पहले बैरिंग निकालने के बाद ये सब क्लीन करना है। ये क्लीन करने के बाद, ये बैरिंग है HCH का बैरिंग। बस ये हो गया। हम नीचे एक लगाएंगे, ये वाला। धीरे धीरे से ठोकना है, वरना एल्यूमिनियम पतरा है, कहीं टूट ना जाए।
ये रिंग लगा दिए। अभी सबसे पहले ये वाला लगाना है। ये जो सबसे पहले इसके ऊपर रख के इसमें ठोकेंगे हम। ये देख सकते हो हमने ये लगा दिए। अभी नीचे का लगाएंगे। इसके लिए सबसे पहले जो स्प्रिंग है ये लगाना है। लगा के एक बार चेक कर लेना है। ऊपर फिट करेंगे, आप देख सकते हो। एक सेकंड। तीनों स्क्रू लगा के एक एक करके फिट करना है थोड़ा थोड़ा। उसके बाद में पूरा फिट करना है। सबसे पहले ये लगा के चेक करना है, बराबर फ्री चलना चाहिए। ये देखिए, फिर इसे फुल टाइट एक एक करके करना है। ये देखिए एकदम फ्री चल रहा है हमारा फैन। ठीक है। और भी अगर आपको लगे थोड़ा जाम चल रहा है तो यहाँ पे हल्का हल्का ठोकना है। ये देखिए पूरा फ्री हो गया है। इसी तरह फ्री होना चाहिए फैन हमारा। एकदम इजीली वर्क कर रहा है। अब इसे सबसे पहले हम चेक करेंगे इसका वायर बराबर है कि नहीं, बाद में फिर कनेक्शन देंगे। ये बराबर जल रहा है लाइट, आप देख सकते हो। दूसरा ये भी जल रहा है, बॉडी शॉट भी नहीं है हमारा। ओके, अभी कैपेसिटर लगाएंगे। ये जो मेन वायर है, रनिंग और स्टार्टिंग दोनों लगा हुआ है, कॉमन वायर। अभी इसे हम चेक करेंगे। ये देखिए, दोस्तों हमारा ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा है तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें
थैंक यू वेरी मच हमारा ये वीडियो देखने के लिए।